आखिर वो हुआ क्या। देखिए दोस्तों, गेट उठा हुआ है और ट्रेन जा रही है। हमारे 23 नंबर गुमटी पर के गेट उठा हुआ है और ट्रेन उधर से आ रही है, देखिए। और ट्रेन जा रही है, वो देखिए गेट उठा हुआ है ना, वो देखिए। और ट्रेन इधर से जा रही है, देख लिए। जरूर कुछ हुआ है वहाँ पे, जरूर फिर से गेट तोड़ दिया है कोई, लग रहा है। गेट उठा हुआ है और ट्रेन जा रही है, उधर से भी ट्रेन आ रही है। जरूर फिर कुछ हुआ है दोस्तों, यही बता रहे हैं, जरूर कुछ हुआ है। गेट फिर टूट गया है और ट्रेन आ रही है उधर से।